आप सबका फिर से स्वागत है। मैं विवेक बिंद्रा। आज बात करूंगा पीक परफॉर्मेंस और प्रोडक्टिविटी प्लानर की। हमने एक पावरफुल पीक परफॉर्मेंस प्रोडक्टिविटी प्लानर बनाया है आपके लिए, जिसमें आपको हम हेल्प करते हैं। ये गुड न्यूज़ वीडियो है। पीक परफॉर्मेंस प्रोडक्टिविटी प्लानर क्या होता है? अमूमन एक आदमी, हम देखिए क्योंकि एंटरप्रेन्योर्स हमारे प्रोग्राम में आते हैं ना लीडरशिप फनल के अंदर, तो हम देखते हैं अपने बिजनेस को बड़ा नहीं कर पाते। आज करोड़ों लोग हैं हमारे देश के अंदर जो अपने बिजनेस को बड़ा नहीं कर पा रहे, स्केल अप नहीं कर पा रहे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? आप बिजी हैं मल्टीपल थिंग्स में। आप किस में बिजी हैं? मल्टीपल थिंग्स में। यूर बिजी। देखिए पता है क्या है, आप अगर अपने बिजनेस का ऑर्गेनोग्राम बनाए ना, ऑर्गेनोग्राम समझते हैं ना आप, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर अगर तैयार करें, ऑर्ग स्ट्रक्चर बनाएं अगर आप, तो आप देखेंगे कि जब मार्केटिंग का आदमी नहीं होता तो आप चीफ मार्केटिंग ऑफिसर बन जाते हैं। जब सेल्स का आदमी नहीं होता तो आप सेल्स का डिपार्टमेंट भी देखने लग जाते हैं। एचआर का आदमी नहीं होता तो आप एचआर भी देखते हैं। आईटी का, कस्टमर सर्विस का, प्रोडक्शन का, जिसका आदमी नहीं है, डिजिटल मार्केटिंग का, डिजाइन का, फोटो, जो भी काम में आप समझिए, सुबह आप 9 बजे जाते हैं, आप बहुत मेहनत करते हैं। सुबह 9 से रात 9 तक आप कंटिन्यूस काम करते हैं, आप बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी आपका धंधा बड़ा नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि आप गोल गोल घूम रहे हैं। आप फायर फाइटिंग में बिजी हैं, आप गोल गोल घूम रहे हैं। तो हम आपका इस पीक परफॉर्मेंस प्रोडक्टिविटी प्लानर में आपकी मदद करते हैं कि आपकी एक शीट बनती है जिसको हमारे कोचेस आपके साथ आके चेक करते हैं कि कैसे आपका मंथली मेन गोल एक्टिविटी और फायर फाइटिंग, डेली फायर फाइटिंग एक्टिविटी को हम अलग अलग करते हैं, और वो अलग अलग होते ही आपका एक सक्सेस इंडिकेटर और अचीवमेंट कैलकुलेटर निकल के आता है। ये सक्सेस इंडिकेटर, अचीवमेंट कैलकुलेटर होता क्या है? आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आपका जो बिजनेस का जो मेन थिंग है ना, जो की इंपॉर्टेंट, जो की इंडिकेटर, जो की ड्राइवर्स हैं, उनको बिल्ड करना इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लोग व्हाट वेंट वेल, व्हाट वेंट रॉन्ग, व्हाट कुड बी इंप्रूव्ड के साथ एक फॉर्मूला बनाते हैं। और इस प्रोडक्टिविटी प्लानर मैनुअल की मदद से हम आपके बिजनेस में आपको स्केल अप करने के लिए आपको एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाते हैं। आपके बिजनेस में हमारे असाइनमेंट कोचेस आपकी मदद करते हैं, आपके साथ फोन पे बात करते हैं, आपके बिजनेस में सारे फ्रेमवर्क्स को इंप्लीमेंट करने में मदद करते हैं। आपको डेली आपकी रिपोर्ट की ट्रैकिंग होनी शुरू हो गई है। ये हमने इस बैच से ऐड किया है प्रोडक्टिविटी प्लानर। अगले 2 बैचेस तक हम इसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज नहीं ले रहे, इसको कॉम्प्लीमेंट्री सर्विस आपको दे रहे हैं। एक आपके लिए एक प्लानर बनेगा जो 6 महीने तक आप उसको इंप्लीमेंट करेंगे। इस प्लानर को अपनी डेली प्रोडक्टिविटी को मैक्सिमाइज करने के लिए है। ये कुछ एक सीक्रेट टूल्स हमने तैयार किए हैं और ऐसे टिप्स और टेक्नोलॉजीज जो $1 बिलियन बिजनेस खड़ा करने के लिए इनकी जरूरत पड़ती है। क्योंकि हो सकता है अगर आपने पहले इन लर्निंग्स को नहीं लिया हो तो इसी नंबर पे फोन करिए, आइए और पीक परफॉर्मेंस प्रोडक्टिविटी प्लानर को अपने जीवन में उतार के अपनी प्रोडक्टिविटी को कई गुना बढ़ाइए, अपने बिजनेस को बड़ा कीजिए। आपकी लाइफ में स्ट्रेस कम होगा और स्ट्रैटेजी बढ़ जाएगा। आपकी लाइफ में गोल गोल घूमने का बिजीनेस कम होगा और बिजनेस बड़ा हो जाएगा। अब आप नहीं घूमेंगे गोल गोल, अचीव करेंगे बड़ा गोल। कहीं लोग बड़ा गोल अचीव करते हैं, कहीं गोल गोल घूमते रह जाते हैं। क्या चाहते हैं आप? गोल गोल घूमना है या बड़ा गोल अचीव करना है? इसी नंबर पे फोन करिए, पता लगाइए अगली बार कब आकर के आप भी ये पीक परफॉर्मेंस प्रोडक्टिविटी प्लानर अपने जीवन में उतारें। ये एक गुड न्यूज इंफॉर्मेशन शेयरिंग वीडियो था उनके लिए जो लीडरशिप फनल में आना चाहते हैं और आकर के अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहते हैं, कॉर्पोरेट लीडरशिप या एंटरप्रेन्योरशिप के लिए। लेकिन अगले प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो के साथ बहुत जल्दी आपके पास आने वाला हूं। नीचे लिखिए अगला कौन सा प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो आप देखना चाहते हैं। लिखिएगा अगला कौन सा प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो आप देखना चाहते हैं। इन वीडियोस को शेयर जरूर करिए उन सबके साथ जिनको लगता है कि इस प्रकार के वीडियो